नमस्कार, स्वागत। आज होली पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं, मंगल कामनाएं आप सभी को। साथियों, कविता, कहानी, शायरी, घूमना फिरना, सैर सपाटा, यात्रा, सफर, इन सभी टॉनिक्स को अपनाइए और जीवन को और भी बेहतर बनाइए। गौरवान्वित है हम सभी भारतवासी कि हमारे महान साहित्यकारों ने अमोल कृतियां हमें उपहार स्वरूप प्रदान की हैं। आज होली अवसर पर प्रसिद्ध लेखक फणीश्वर नाथ रेणु की एक होली कविता प्रस्तुत है उनके संक्षिप्त जीवन परिचय के साथ। 4 मार्च 1921 को फारबिसगंज बिहार में जन्मे फणीश्वर नाथ रेणु हिंदी भाषा के महान साहित्यकार रहे। 1970 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किए गए अपने पहले उपन्यास मैला आंचल के लिए शिक्षा प्राप्ति के समय ही स्वतंत्रता संग्राम में शामिल हुए। हिंदी में आंचलिक कथा की नींव रखने वाले फणीश्वर नाथ रेणु की लेखन शैली वर्णनात्मक थी, जिसमें पात्रों की सोच का, उनके मनोविज्ञान का विवरण लुभावने तरीके से किया होता है। इन्हें आजादी के बाद का प्रेमचंद की भी संज्ञा दी जाती है। इनकी कुछ अमोल प्रमुख कृतियों का नाम ले तो मैला आंचल, पलटू बाबू रोड, एक आदिम रात्रि की महक, मारे गए गुलफाम, तबे एकला चलो रे। और अब फणीश्वर नाथ रेणु रचित ये कविता, कविता का नाम है साजन होली आई है। साजन होली आई है, सुख से हंसना, जी भर गाना, मस्ती से मन को बहलाना, पर्व हो गया आज साजन होली आई है, हंसाने हमको आई है, इसी बहाने क्षण भर गालें, दुखमय जीवन को बहला लें, ले मस्ती की आग साजन होली आई है, जलाने जग को आई है, साजन होली आई है, रंग उड़ाती मधु बरसाती, कण कण में यौवन बिखराती, ऋतु वसंत का राज लेकर होली आई है, जिलाने हमको आई है, खूनी और बरबर लड़कर मरकर मधकर नर शोणित का सागर, पा न सका है आज सुधा वो हमने पाई है, साजन होली आई है, यौवन की जय जीवन की लय, गूंज रहा है मोहक मधुमय, उड़ते रंग गुलाल मस्ती जग में छाई है, साजन होली आई है। सुख से हंसना, जी भर गाना, मस्ती से मन को बहलाना, पर्व हो गया आज साजन होली आई है।